अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ओपिन कफ, परटूसिस और 100 कफ, जिसको हम सर्दी में पिकासी कहते हैं। इसमें ड्रग ऑफ चॉइस एजिथ्रोमाइसिन हम देते हैं बच्चों में, जो आप 10 mg पर केजी पर डे दे सकते हैं। सेकंड डे पे आपने 5 mg पर केजी पर डे देना होगा और आप 5 डेज सुबह शाम दे सकते हैं। अगर आप उसका अल्टरनेट ड्रग देना चाहते हैं जो एरिथ्रोमाइसिन होता है, वो आप 10 mg पर केजी पर डे दे सकते हैं, सुबह दोपहर शाम फॉर 14 डेज। शुक्रिया।